Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. ये हमारी पठान सीरीज़ सीज़न 2023 की सेकेंड वीडियो है और जो नगीना आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं इस बच्चे का नाम है टाइगर। आगे बढ़ने से पहले मैं सिर्फ आपको रिक्वेस्ट करूँगा बच्चे के मसल्स पे गौर करें, इसमें होता है असली वेट। अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप देखें सामने के पीछे के चेस्ट के मसल्स आपको दिखेंगे। माशाल्लाह से बच्चा 6 दांत 38.5 इंच हाइट अप्रॉक्सीमेटली 110 से 112 केजी। जब मुंह से खा के बच्चा बनता है छोड़ने की देर है और बच्चा 2 पैर पे खेलता है। अल्हम्दुलिल्लाह बेशक ज़ात है परवरदिगार की जो सेहत और हयाती देने वाला है, वरना हमारी कोई औकात नहीं। इंशाअल्लाह हर बार जैसे इस पठान सीरीज़ 2023 के अंदर भी कुछ नायाब बच्चे बकरीद के पहले आएंगे, जिसके ओनर्स का नंबर भी मैं दे दूंगा। अगर वो बच्चे फॉर सेल रहे आप डायरेक्टली ओनर्स को कांटेक्ट कर सकते हैं और बकरीद के बाद इस सेम कलेक्शन के सुपर्ब बच्चे आपको बताऊंगा, जिससे आपका भी शौक एक नेक्स्ट लेवल तक जाएगा इंशाअल्लाह। करंटली अगर आप चाहें तो 2024 और 2025 के लिए भी बुकिंग कर सकते हैं। कुछ नायाब बच्चे अवेलेबल हैं और डेफिनेटली आपको इंस्टॉलमेंट भी मिल जाएगा। At last, thank you very much for watching this video and take care. Allah Hafiz.